गाइस, कैसे हैं आप सभी। आपसे उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे हो। आज हमने अपनी साइकिल में डीप ट्रेन हॉर्न लगाया है, भौंपो वाला, और आपको हम दिखाते हैं कैसा हॉर्न है। जब के लिए बाय बाय। आप सभी देख सकते हैं ये हमारी साइकिल है और ये हमने और भी इसकी फिटिंग हुई है। देख सकते हैं हमारा हॉर्न है। और ये हमारी लूना खड़ी पड़ी है, लूना। देखो ये है हमारी जी। देखिए आप लोग तो हमें जरूर बताना कैसा लगा हमारा हॉर्न। जब के लिए बाय बाय, थैंक यू, गुड बाय, सी यू, बाय।